आज आप और मिलके उस परम परमेश्वर को याद करते हैं। वो हम सबको अपने अपने मकसद में कामयाब करें। दोस्तों, हम हिंदू हुए मुसलमान, सिख हुए ईसाई, ये सब हमेशा उस तरफ परमेश्वर के सजदे पे झुकता है। तो शिव की महिमा गुनगुनाते हुए
शिव चरणों में कोटि कोटि प्रणाम। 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 शिव माता पिता शिव बंधु सखा। शिव माता पिता शिव बंधु सखा। शिव चरणों में कोटि कोटि प्रणाम। शिव चरणों में कोटि कोटि प्रणाम। शिव चरणों में कोटि कोटि प्रणाम। शिव चरणों